ये है हमारी वाइट मुर्गी जिसको हमने उस दिन अंडों के ऊपर बिठाया था। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। तो इस टाइम आया हूँ अपने सेकंड सेटअप पे। तो आपको एक छोटी सी गुड न्यूज़ सुनानी थी। उस दिन आपको याद होगा कि मैंने एक मेल ग्यूनाफॉल लाया था सेटअप पे, अपना पेयर जो है वो लाया था, लेकिन उनका पेयर नहीं लगा था। तो गुड न्यूज़ ये है कि उनका जो पेयर है वो कंप्लीट हो चुका है। तो आज की वीडियो में मैं आपको वो दिखाने वाला हूँ और अपने ग्यूनाफॉल भी दिखाऊंगा, उनका जो पेयर लगा है वो भी दिखाऊंगा। अभी माशाल्लाह से सुबह का टाइम है, सुबह के तकरीबन 7 बज रहे हैं। तो अभी परिंदे मैंने बिल्कुल भी नहीं खोले, आप देख सकते हैं वहाँ पे अंदर है परिंदे। तो ये चाबी से भी ताला खोलता हूँ मैं, परिंदों को बाहर खोलूँगा और उसके बाद मैं आपको अपनी ग्यूनाफॉल भी दिखाऊंगा जिसका माशाल्लाह से पेयर लग चुका है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम अपने परिंदों को खोलते हैं। दोस्तों सुबह का जो टाइम होता है, इस टाइम हवाएं चल रही होती हैं, बहुत प्यारा मौसम होता है। तो इस टाइम सुबह सुबह आके जब परिंदों को बंदा खोलता है तो यकीन करें बहुत मज़ा आता है, दिल को बहुत ज़्यादा सुकून मिलता है। क्योंकि इस टाइम एक तो मौसम भी बहुत प्यारा होता है और ऊपर से जो है परिंदे भी बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। तो अभी हम ताले को खोलते हैं यहाँ से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताला खुल चुका है, ये इसकी कुंडी खुल गई। माशाल्लाह से हमारे परिंदे दोस्तों अंदर है। मोर जो है वो बाहर बैठा हुआ है और बाकी मुर्गियां वगैरह जो है वो सारी अंदर है। और ग्यूनाफॉल जो जियाफॉल हमारी है वो भी मुर्गियों के साथ ही बंद है। अभी मैं इसको भी खोलता हूँ, लेकिन इनको अभी नहीं खोलते क्योंकि ये जो मुर्गा है ये थोड़ी मस्ती करता है, पाँव पे जो है ना मारता है बहुत ज़्यादा। तो इसको अभी नहीं खोलेंगे। ग्यूनाफॉल को खोलते हैं, इनका पैर मैं आपको दिखाता हूँ और फिर इनके आगे पानी और दाना वगैरह भी हमने डालना है। तो चलिए दोस्तों बिस्मिल्लाह करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये लें दोस्तों, हमारे परिंदे खुल चुके हैं और बाहर वाला दरवाज़ा बंद है तो मैं इसको भी खोल देता हूँ। ये हमारी ग्यूनाफॉल, आ जाओ आ जाओ। क्योंकि दोस्तों मैं बाहर जाता हूँ अभी ताकि ये परिंदे जो हैं ये बाहर निकल जाएं। और इस बाल्टी के अंदर थोड़ा सा पानी डाल के लाते हैं, फिर इनके आगे डालते हैं। दोस्तों सुबह सुबह जो है ना इनकी इस तरह से खिदमत करना, इनको पानी दाना डालना, बहुत ज़्यादा दिल को खुशी मिलती है, बहुत प्यारा लगता है। वो देखें माशाल्लाह से मुर्गियाँ। अच्छा दोस्तों, कमेंट करके आप मुझे बताएं कि क्या मुझे सुबह रूटीन वीडियो बनानी चाहिए, क्योंकि सुबह जो है बहुत प्यारा मौसम होता है और मज़े की बनती है। तो आप मुझे ये बताइए कि क्या मुझे वीडियो सुबह की रूटीन वीडियो बनानी चाहिए या शाम को बनानी चाहिए। दोस्तों ये देखें हमारी ग्यूनाफॉल। तो चलो यार इसके अंदर थोड़ा सा पानी डालते हैं और ये लें दोस्तों, ये हमारी टूटी है जिससे पानी निकलता है, क्योंकि इसके अंदर सेव होता है पानी ड्रम के अंदर। चलिए ये देखें दोस्तों, ये पानी में इसके अंदर डाल रहा है। हल्की हल्की टूटी को खोल देते हैं। थोड़ा सा पौधों के आगे भी डालना है यार, कल डाला था शाम को। हाँ डाला था उसकी। उसको अभी भी डाल देते हैं थोड़ा सा। चलिए दोस्तों, पहले पौधों के आगे पानी डाल देते हैं। वो इतनी देर में मुर्गियाँ वगैरह जो हैं वो घास वगैरह खा लेंगी, घास और दाना वगैरह चुग लें। इतनी देर में हम जो है पौधों के आगे डाल देते हैं पानी। आ जाओ आ जाओ। ये देखिए दोस्तों, हमारी माशाल्लाह से फसल कितनी बड़ी हो चुकी है। मैंने जब आपको पिछली वीडियोस में दिखाया तो उसमें इतने इतने होते थे और इनके फूल भी नहीं निकले थे, लेकिन अभी दोस्तों माशाल्लाह से इतनी प्यारी लग रही है। और हमारा जो पूरा सेटअप है उसकी जो है ना, इसमें रौनक में इजाफा कर दिया है इसने। तो चलो यार, यहाँ पे हम पानी डालते हैं थोड़ा। और यहाँ पे दोस्तों हमारी साग क्या बोलते हैं इसे, मेथी। मेथी। यहाँ पे हमारी मेथी लगी हुई है। यहाँ पे भी थोड़ा थोड़ा पानी डाल देता हूँ ऐसे। ये रहे दोस्तों, यहाँ पे हमने पानी डाल दिया और आगे मैं आपको इतना कुछ पौधे दिखाता हूँ जो हमने लगाए थे। ये देखिए दोस्तों, साग को यहाँ पे बताएं ये किस चीज़ का पौधा है। ये भागों के क्या दे पाग, हाँ पाग। दोस्तों आपने पाग का नाम सुना होगा मेरे ख्याल से, इंजीर। इंजीर। इंजीर जो बनती है ना, उसका जो फल होता है गोल सा, उसका ये पौधा है। पाग बोलते हैं हम अपनी ज़ुबान में। आप अपनी ज़ुबान में क्या बोलते हैं कमेंट्स कर लीजिएगा, ठीक है। और ये देखें दोस्तों, ये फूल लग चुके हैं इसके ऊपर। और यार ये तो बहुत ही कच्चे हैं, हाथ लगा है दोस्तों, इतने ज़्यादा फूल गिर गए हैं। कुछ कुछ होते हैं ऐसे फूल जो बहुत ज़्यादा कच्चे होते हैं, नाजुक होते हैं। यहाँ पे भी दोस्तों फूल लगे हैं थोड़े थोड़े, ये चेक करें। ये बहुत प्यारे हैं दोस्तों माशाल्लाह से। ये जो है ना मेरे फेवरेट हैं, बहुत प्यारे हैं ये। अभी दोस्तों मुर्गियाँ जो है वो खुली हुई हैं सामने और दाना वगैरह खा रही हैं।
तो थोड़ा सा पानी जो है उनके आगे डालते हैं, उसके बाद जो है मैं आपको जीना फॉल दिखाता हूँ, उसका जो पैर लगा है वो भी दिखाता हूँ। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आ जाओ यार। कल शाम को रोटी लाया था यार, डालना भूल गया था, सूख चुकी है। हमारे सेकंड सेटअप पे जो है ना डव भी इंशाल्लाह आने वाली है, जो मैंने आपको बोला था इंशाल्लाह हम डव लाएंगे मार्केट से। तो आज मेरा इरादा है हम मंडी जाएंगे और वहाँ से अपने सेटअप के लिए डव लेके आएंगे। अभी दोस्तों बहुत ही सुकून है और इतना मतलब पुरसुकून माहौल है इस टाइम, कोई शोर नहीं है, कोई शराबा नहीं है और परिंदे भी बहुत खुश हैं इस टाइम। मतलब जो आसमान में परिंदे नहीं उड़ रहे होते, चिड़ियाँ परिंदे वगैरह, वो क्योंकि इस टाइम लोग डिस्टर्ब नहीं करते उन्हें। तो ये देखें हमारी यूनाफॉल जो है वो सामने घास चुग रही है और दूसरी वाली यूनाफॉल वो सामने है। तो दोस्तों इनका जो पेयर है वो लग चुका है। इसकी यार मैं आपको अभी कैसे बताऊं, ये भी बाहर निकली हैं तो इतना पता नहीं, मस्ती नहीं कर रही। लेकिन कल जो है दोस्तों मैंने इनको देखा है, ये वो सामने कोने में जो है ना घुसी हुई थी, दोनों बैठी हुई थी साथ में और एक दूसरे के साथ खेल रही थी। परिंदा एक दूसरे के साथ घुल मिल जाए तो उसका मतलब यही होता है कि उनका जो ये देखें उनका जो पेयर है वो लग चुका है, ये लगने वाला है। ये देखें अभी, रुकें एक मिनट, हम इनको थोड़ा सा पास लेके जाते हैं। पानी डालें यार इनके आगे, बर्तन में पानी डाल दो। और ये देखिए हमारी जापानी भी निकल चुकी है बाहर। दोस्तों इंशाल्लाह हमारे जो सेटअप है उसके अंदर पिजन्स भी आने वाले हैं बहुत जल्द। मेरा इरादा है कि अभी बहुत प्यारे प्यारे कबूतर हम लेके आएंगे। दूसरा वाला जो सेटअप है ना छत वाला, जहाँ की मैं वीडियो बनाता हूँ, वो मेरा सेकंड जो सेटअप है, तो वहाँ पे इंशाल्लाह कबूतर भी जल्द आने वाले हैं। यहाँ पे हम कबूतर नहीं रख सकते, यहाँ पे सिर्फ मुर्गियाँ रखी हुई हैं, मोर हैं और यूनाफॉल है। यूनाफॉल हम छत पे नहीं रख सकते क्योंकि वहाँ पे दोस्तों वहाँ पे तंग बहुत करती हैं, आवाज़ें बहुत करती हैं। और मोर भी हम एक दिन के लिए वहाँ लेके गए थे लेकिन वहाँ पे नहीं रख सके, डिस्टर्ब बहुत करते हैं दोस्तों, क्योंकि वो जगह थोड़ी छोटी है, कच्ची जगह नहीं है। ये कच्ची जगह है, यहाँ पे बहुत खुश होते हैं। तो इंशाल्लाह जब हम कबूतर वहाँ पे लाने वाले हैं और इंशाल्लाह डव का जो है वो पेयर कंप्लीट करने वाले हैं। तो मैं आपको ये देखें इधर यहाँ पे, ये देखें दोस्तों, यहाँ पे हम पानी डाल देते हैं अभी, और बाहर ना डाल दें यार, अंदर ही आके पियेंगे। हाँ ये देखें दोस्तों हमारी यूनाफॉल जो है ना अभी साथ में घूम रहे हैं। तो यार इनको इनका पेड़ लगा हुआ है ना, तो लग गए तो इसको थोड़ा सा साइड पे जो है ना करो, ताकि ये हमें पता चले, हमारे जो देखने वाले हैं उनको नज़र आए कि यार इनका पेड़ लग चुका है। ये देखें दोस्तों, ओ यार ये क्या भाग रही क्यों है। अभी दोस्तों सुबह का टाइम है, मुझे लगता है दाना खाने के लिए जो है ना ये निकले हुए हैं, तो दाना खाने में मशगूल हैं, इसलिए एक दूसरे को तंग नहीं कर रहे बिल्कुल भी। लेकिन दोस्तों मैंने खुद कल अपनी आंखों से इनको देखा है कि ये कोने में बैठे हुए थे, देखा था आपने कैसे वो खेल रहे थे आपस में, साथ ही होते हैं, मट्टी में साथ ही खेलते रहते हैं ये दोनों। हाँ अभी देखो पता नहीं क्या हो गया इनको। लेकिन फीमेल जो है ना वो मेल को मारती बहुत है यार हाँ ये बात भी है। नहीं दोस्तों हमने ये चीज़ नोट की है कि जो इसकी फीमेल है वो मेल को मारती है, पता नहीं प्यार से मारती है या कोई दुश्मनी है इसकी, ये मुझे नहीं समझ आ रहा, लेकिन ये मारती है इसको। अगली बार मार रही हुई ना तो मैं वीडियो बना के आपको बताऊंगा। अभी तो वक्ती तौर पे तो वो देखें अभी दाना खाने में लगे हुए हैं, अभी तो लिफ्ट ही नहीं करवा रहे एक दूसरे को। दोस्तों एक यूनाफॉल वो रहा, एक वो सामने है। पता नहीं दोस्तों सुबह के टाइम ये बिल्कुल आप करीब भी नहीं जा रहे एक दूसरे के, लेकिन कल शाम को दोस्तों ये आपस में बैठे हुए थे, खेल रहे थे और मुझे 100% श्योर हूँ कि इनका जो पैर है वो लग चुका है। अब पता नहीं ये पास नहीं आ रहे तो मैं आपको कैसे दिखाऊँ, लेकिन इंशाल्लाह ये जब भी मतलब करीब बैठे होंगे खेल रहे होंगे ना, इनकी मैं वीडियो बना लूँगा और फिर मैं आपको जो है दिखा दूँगा कि इनका जो पैर है वो लगा हुआ है। अभी मैं बहुत कोशिश की है लेकिन ये आसपास जो है पीने में लगे हुए हैं, इसलिए पास नहीं जा रहे। यार तू चुप कर जा भाई, एक तो यार उस मुर्गे ने तंग किया हुआ है। इधर आए दोस्तों मैं आपको वाइट मुर्गी दिखाता हूँ जो हमारी अंडों के ऊपर बैठी हुई है। ये देखें दोस्तों, ये है हमारी वाइट मुर्गी जिसको हमने उस दिन अंडों के ऊपर बिठाया था माशाल्लाह से, और अभी तक बैठी हुई है। और इसके माशाल्लाह से कितने 14 दिन रहते हैं अभी।
14 दिन रहते हैं और इंशाल्लाह जल्दी जो है इसके 14 दिन बाद बच्चे निकल आएंगे। दोस्तों हमारी एक और मुर्गी भी कुड़क हुई है, तो हम सोच रहे हैं कि उसके नीचे हम मार्केट में से छोटे बच्चे होते हैं ना, देसी बच्चे, तो वो हम ला के अपनी दूसरी कुड़क मुर्गी के नीचे रख दें। तो मुझे कमेंट्स में आप बताएं कि क्या करना चाहिए यार ऐसा। मेरा अंडों के ऊपर बैठी हुई है। हाँ अभी बिल्कुल गुस्सा नहीं कर रही, वैसे तो इसके पास जाओ तो कुड़ी कुड़ी करती रहती है। और ये वाला मुर्गा है जिसको हमने बाहर नहीं निकाला, बहुत तंग करता है, बहुत मस्तियाँ करता है। वो मोर बाहर चला गया। ये इनका राजा आ गया है, राजा। देखना अभी कोई भी मस्ती नहीं करेगा क्योंकि मोर आ चुका है बाहर, क्योंकि इसका ताज भी है ना, इसलिए इसको राजा बोलते हैं। और यूनाफॉल जो ना वो सामने घूम रही हैं, ये देखें दोस्तों, अभी देखें अभी, और फिर भाग गई। क्या मसला है यार इसे। अभी जो है ना मैंने बहुत कोशिश की है आपको दिखा सकूं, लेकिन ये अभी बिल्कुल भी दोस्तों सुबह के टाइम आसपास नहीं, करीब नहीं जा रही एक दूसरे के। तो दिन के टाइम ये आपस में खेल रही होंगी, मैं इनकी वीडियो छुप के बना लूँगा और फिर मैं आपको दिखा दूँगा इंशाल्लाह। तो अभी भी जो है ना नो रिस्पॉन्स भाई, इन्हें पता चल गया कि भाई मैं वीडियो बना रहा हूँ, इन्होंने फिर पास जाना ही नहीं है, बदला लेना है मुझसे। बहुत तेज़ है यार, अब क्या कर सकते हैं। आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह अगली वीडियो में, दो में आ सके तब तक के लिए अल्लाह।